اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه عرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا مدبر الأمور يا باعث من في القلوب يا مجري البحور يا ملجن الحديد لداود عليه السلام افعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله أن تصلي على محمد وآله الطاهرين أستغفر الله ربي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الصلاة والسلام على رسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سيدنا ونبينا محمد المصطفى وعلى آله الذين الشرفاء وأئمة الهدى ومصابيح الدجى الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراه بمقدمه الفداء ولعنة الله على الأعداء من يوم ظلمهم إلى يوم الجزاء أما بعد فقد قالت فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين اعلموا
أني فاطمة صلوات شکر ہے پروردگار کا کہ جس نے اپنا ذکر ہمیں نصیب فرمایا ذکر سیدہ کو بپا کر کے لاکھ شکر ہے اس کا کہ اس نے اپنی کنیز ہماری بی بی سیدہ کے ذکر سے اپنے ذکر کو قائم رکھا ہوا ہے ساتھ مل گئے ہو پھر ایک جملہ کہہ دیتا ہوں اللہ نے اپنے ذکر کو سیدہ کے ذکر سے قائم رکھا ہوا ہے دوبارہ دوبارہ جملے نہ کہلواؤ کچھ زیادہ آپ کو پڑھ جاؤں ہر جملے پر توجہ رہے ایک موضوع بڑا وسیع ہے چاہ رہا ہوں اس کو سمیٹ کر ان مجالس میں اپنے وقت میں آپ تک معارف کو ہدیہ کرتا رہ جاؤں بی بی دو عالم کا ذکر وہ ذکر ہے کہ اللہ نے اپنی سیاست میں شیطان کے مقابلے میں اس ذکر کو قائم کیا ہوا ہے شیطان چاہتا تھا اللہ کا ذکر نہ ہو اس کے بندوں کا ذکر نہ ہو اس کے جانشین کا ذکر نہ ہو اس کے بنائے ہوں کا ذکر نہ ہو اللہ نے فرمایا میں تو نے ان پر ظلم کیے ہیں مظالم ڈھائے ہیں مصائب گرائے ہیں تو نے انہیں مظلوم بنایا ہے میں مظلومہ کی مظلومہ ماں سے ذکر کر کے اس کا ذکر کر کے اپنے ذکر کو قائم رکھوں گا اپنے دین کو زندہ رکھوں گا اپنے اسلام کو زندہ رکھوں گا تو یہ کبھی سوچ کے نہ آیا کرو فقط سیدہ کا ذکر ہے سیدہ وہ معظمہ ہے جس کے ذکر سے بیک وقت اللہ کا بھی ذکر ہوتا ہے نبی کا بھی ذکر ہوتا ہے علی کا بھی ذکر ہوتا ہے سب صحبہ الحمدللہ رب العالمین توفیق ہوئی یہ مجالس بپا ہوئی اور بندہ ناچیز بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا میں اپنے محترم صاحبان معرفت مومنین سے ایک حجاب دور کرنے کی کوشش کر رہا ہوں تقریباً ہر مجلس میں تمام مجالس میں جہاں پر بھی جا رہا ہوں وہ حجاب بی بی کے بارے میں ہے اور وہ بی بی کے بارے میں حجاب یہ ہے سے بڑا توجہ فرمانا وہ حجاب یہ ہے کہ جب ہم تذکرہ شروع کرتے ہیں تو ذکر آتا ہے پہلے پہلے آئے اللہ کے نمائندوں کا وہ کون ہے اللہ کے ہادیوں کا وہ انبیاء ہیں جب انبیاء کی بات ہوتی ہے تو بی بی کوئی نبی نہیں ہے کہ ان میں شامل ہو بی بی کا ذکر نہیں ہوتا اور جب اگر آئمہ کی بات ہو تو بی بی امام نہیں ہے بھئی توجہ فرمانا بی بی امام نہیں ہے تو بی بی کا ذکر ان میں بھی نہیں ہوتا تو عام طور پر ایک مومن کے بھی ذہن میں آ جاتا ہے کہ جو نبی نہ ہو جو امام نہ ہو پھر اس کی عزت پتہ نہیں اس امام جیسی ہے یا نہیں ہے اس نبی جیسی ہے یا نہیں ہے میں اپنے انتہائی عزت دار مومنین تک یہی حجاب دور کرنا چاہتا ہوں نبوت اور امامت یہ شریعت میں منصب ہو سکتے ہیں میری بی بی کی عظمت کے سامنے حجاب نہیں ہو سکتا جن کو سمجھ آئی ہے الحمدللہ رب العالمین یہی عزتیں آپ کی معرفتیں بحال رہ جائیں یہی حجاب تو ہم نے دور کرنا ہے اسی وجہ سے کل کی مجلس میں میں نے عرض کیا تھا کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ پوری کائنات کو جو بھی دیتا ہے امتحان آ گیا ہے تمہارا میں کوئی اور جملہ کہہ رہا تھا چلو پھر معرفت کا جملہ کہتا ہوں اللہ جس کو بھی جو دیتا ہے اپنے ہاتھ سے دیتا ہے اللہ جس کو بھی جو دیتا ہے کس سے دیتا ہے اپنے ہاتھ سے دیتا ہے اب لوگوں مسلمانوں موحدوں یہ پہچانو اللہ کا ہاتھ ہے کیا اللہ کی عطا اللہ اپنے ہاتھ سے دیتا ہے اس نے ہی اپنے علی کو اپنا ہاتھ بنایا
भाई तवज्जो है आप साहिबान की, देखो कितनी प्यारी सीधी सादी दुरुस्त हकीकी तौहीद है। हम कोई अल्लाह से दूर नहीं हो रहे, वही तौहीद तो बयान हो रही है। अल्लाह फरमाता मैं देता हूं, लेकिन जैसे मैं तुम्हारे जैसा नहीं ना, मेरे हाथ भी तुम्हारे जैसे नहीं। ओए ओए ओए, जैसे मैं तुम्हारे जैसा नहीं हूं, मेरे हाथ भी तुम्हारे जैसे नहीं है। मैं भी देखता हूं, लेकिन मेरी आंख तुम्हारे जैसी नहीं है। मैं हूं, मैं तुम्हें नूर देने वाला, मैं तुम्हें बसर देने वाला, मैं तुम्हें आंख देने वाला, मैं तुम्हें हाथ देने वाला। वो मेरा भी हाथ है, लेकिन तुम जैसा नहीं है। भाई तवज्जो करना, जैसे मैं बेमिसलो बेमिसाल हूं, ऐसे ही मेरा हाथ बेमिसलो बेमिसाल। ये जुमला मुझे कहने पड़ जाता है, बंदा नाचीज को सुनने के लिए हर वक्त तैयार रहना चाहिए। जो पीछे रह जाते हैं कि तमहीद बांध रहा हूं, ऐसी बात ही नहीं है। तमहीद में भी मतलब होता है तवज्जो बहुत किया करो। तो बस अल्लाह से फरमा रहे हैं, देता मैं हूं, देता अपने हाथ से हूं। ना मुझे अपने जैसा समझना, ना मेरे हाथ को अपने जैसा समझना। तो हमारा अकीदा तो यही है ना कि अल्लाह देते हैं और अल्लाह अपने हाथ से देते हैं। और अभी तक हमने यही अकीदा सुना, और हक भी है, सच भी है, हकीकत भी रखता है, वाकईयत भी रखता है। जिस मोमिन का ये अकीदा नहीं, जरा अपने ईमान के बारे में सोचे, उसको तकमील करने की कोशिश करे। बात यही है, लेकिन हमने आपकी कल की मजलिस में एक बात और आगे बढ़ाई है। अगर तवज्जो हो जाए तो मैं जुमला हदिया करूँ। मैं मारिफत सैयदा आप तक पहुंचाना चाहता हूँ। सैयदा कौन है? ये हमारा अकीदा है कि अल्लाह अपने हाथ से दे रहा है। अल्लाह के हाथ का नाम अली है। और बात है कि अल्लाह ने अली अपने हाथ से कायनात को दिया। अली के पीछे एक अपना हाथ छुपाया, उसे फातिमा कहते। यही तो आपको हत्या करना चाहता था। अल्लाह ने एक अपना हाथ छुपा रखा, वो सैयदा है। तरीका यह है, जमीन को मिल्कियत सैयदा की करार दी, अपनी मखलूक के लिए रिस्क जमीन से भेजा। मालिका कौन है? मालिका बीबी है, हाथ अली का है। ओ अली और बतूल को छोड़कर अपना रिस्क तो हलाल कर दिखा। फिर एक मरतबा बीबी के ताजदार के नाम का नारा लगाओ। ये दरमियान में थोड़े से मोमेंट रह गए हैं मौला का नाम लेने से। अगर मैं अपनी बात तो माफ़ कर सकता हूँ, मेरी तरफ तवज्जो ना करो या ना करो, मौला का नाम तो माफ़ नहीं कर सकता। तवज्जो है आप साहिबान की या नहीं? भी तौफीक जो हो मौला के नाम लेने की, उसमें भी बैठे हो बाबा। जब रिज्क मौला अली के हाथ से बीबी का मिल रहा है, तो बीबी की मजलिस में उसके शौहर का नाम लेने में बीबी ही तो खुश होती है। मौला नूरे मारफत आ फरमाए, बस यही हिजाब मुझे दूर करना था। ये मुअज्जमा वो है जो नबी न होकर नबुव्वतें बचाने वाले। ओए नबी न होकर नबुव्वतें बचाने वाली, इमाम न होकर इमामतों को महफूज करने वाली,
नबी भी नहीं है, मेरे मैं ये जुमला कहने लगा हूँ, नबी भी नहीं है, इमाम भी नहीं है, और फिर इतनी बड़ी हकीकत है जो इमामत को नबुव्वत से मिलाने वाली। ओए होए होए बाबा, यहाँ पर रिश्ते की बात नहीं हो रही, रिश्ते के जरिए से मिलाने वाली नहीं है, मैं हकीकत में बयान करना चाहता हूँ कि ये हकीकत नबुव्वत को हकीकत इमामत से जोड़ने वाली है। तो यानी दरमियान में वासिता है कि खत्म नबुव्वत हो जाए और अव्वले इमामत नबुव्वत से मिल जाए। ऐसा ही है ना, ये जुमला आपने समाज फरमाया हुआ है, हकीर ने कई मरतबा अर्ज किया, एक जुमला सुनिएगा। अब ये दरमियान में जो मिला रही है दो हकीकत इलाहिया को, दो मकामात इलाहिया को, नबुव्वत हो वो भी मकाम इलाही है, इमामत हो वो भी मकाम इलाही है, ये बीबी दरमियान में आकर इन दो को मिलाने वाली है। नबी भी नहीं है, मुझे देखना, नबी भी नहीं है, इमाम भी नहीं है, फिर इनको मिला रही है। तो दरमियान में वासिता वो होता है जिसमें दोनों तरफ का कमाल पाया जाए। मैं आपके लिए मिसाल ढूंढ रहा हूं कि कौन सी मिसाल आपके जहन के करीब कर देगी। दो चीजें हूं ना, दो चीजें, दो शख्स हूं, आपने उनको मिलाना हो, तवज्जो करना, ऐसा बंदा ढूंढते हो जिनका दोनों से राबता हो, ऐसी बात है या नहीं? वो तीसरा बंदा ऐसा होता है जिनका दोनों से राबता हो, तब वो तीसरा दो को मिला सकता है। अगर दोनों से राबता ना हो, वो तीसरा बंदा इन दोनों को बोलो मिला नहीं सकता। मैं अपनी बात आप तक पहुंचाने के लिए यूं कहूंगा, यहां पर तीसरा बंदा वो हो जिसकी दोनों तरफ तक रसाई हो। भाई इंतहाई तवज्जो कीजिएगा, ये जहन के करीब करने के लिए था, थोड़ा सा बुलंद हो जाए। जिस वास्ते की मैं बात कर रहा हूं वो इस तरह का नहीं है, उसका राबिता भी है, उसकी दोनों तरफ रसाई भी है। और यहां पर कोई उर्फी या यहां की मुआशरे की तो बात नहीं है, दोनों मकाम मकाम इलाही है, दरमियान में वासिता वो हो जो मकाम इलाही हो। इंतहाई तवज्जो, एक बात, दूसरी बात, ऐसा वास्ता हो जिसमें तरफैन के कमालात पाए जाए। और कमालात एक नबुव्वत है, एक इमामत है, दरमियान में वो हो जिसमें इल्मे नबुव्वत भी हो, इल्मे इमामत भी हो। अल्लाह करे मैं कुछ हदिया कर सकूं आपको, जिसमें इस्मत नबुव्वत भी हो, बोलना मेरे साथ, जिसमें इस्मत बोलो इमामत भी हो, जिसमें कमाल नबुव्वत भी हो, जिसमें कमाल इमामत भी हो, वो ऐसा वास्ता है जिसे अल्लाह फरमाता है हे या इस्मतुल्लाहिल कुबरा, ये दरमियान में आकर इमामत को नबुव्वत से मिला देती। इसी तरह मैं चुप रहता हूं कि आपकी तवज्जो हो जाए, तवज्जो है, बस रुक कर आपकी समाअत पूरी तवज्जो हो तो एक जुमला कहना चाहता हूं। आज के बाद मान जाए कि सैयदा नबी न होकर नबुव्वत के कमालात रखने वाली, इमाम न होकर इमामत के फजाइल रखने वाली, जैसा इल्म अंबिया में है वैसा नहीं, उनसे अशरफ इल्म सैयदा में है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, उससे आलम और उससे बरतर इल्म सैयदा में है। जिन्हें कभी कभी हस्तियां एक दूसरे की पहचान करवाने के लिए, बाबा जी जाहिरन हम जैसे कुछ काम करते हैं ताकि हमें समझ में आ जाए, उन्हीं में से एक दिन नबी और अली की, दोनों की मैं इस तरह कहूं, ये मसलहत हुई कि सैयदा की शान बताई जाए। बस यही हिजाब दूर करना था, मैं अपने मौजू के करीब हो गया हूं।
इन्होंने की मसलहत हुई कि सैयदा की शान बदहाल कर दी जाए। बस ये जहन में रखिएगा, अमीरुल मोमिनीन बीबी की बारगाह में हाजिर हुए। मैंने जुमला कहा है, आप पता नहीं कैसा, मैंने कहा अमीरुल मोमिनीन, हाँ हाँ सैयदा की बारगाह में हाजिर हुए हैं। जुमला सुनिएगा, मेरा लज्जत आएगी। आकर सलाम किया, बीबी ने सलाम का जवाब दिया और देखकर फरमाया, या अली अना आलमु मा कान वमा यकून वमा हुवा कायन, मैं इल्म रखती हूँ उसका जो कुछ गुजर गया है, मैं इल्म रखती हूँ उसका जो कियामत तक होगा, जो कुछ हो रहा है मैं उसका भी उसकी भी आलिमा हूँ। ये बीबी ने इरशाद फरमाया। देखो पहले तो एक मास्टर किया हुआ बंदा, मतलब 16 पढ़ा हुआ, ये प्राइमरी वाले बच्चे के सामने कहे ना कि मैं 16 पढ़ा हुआ हूँ, ये और बात है, ये और बात है, लेकिन एक खुद 16 पढ़ा हुआ हो, एक खुद इंतहा पर पहुंचा हुआ हो, उसके सामने बंदा कहे मैं 16 पास हूँ, तो जरा ध्यान से कहना पड़ेगा, सामने से पूछ ना ले, गौर ही नहीं किया मेरी बात के ऊपर। भाई मैं भी उसको कहो भाई मैं भी 16 पढ़ा हुआ हूँ, तो वो सामने ये है ना कि वो अगर कहेगा, अगर वो पढ़ा लिखा है तो वो भी मुझसे पूछ सकता है ना। छोटे बंदे को अपना इल्म दिखाना और बात है, बड़े बंदे को अपना इल्म दिखाना और बात है। अली खुद इल्मुल्लाह थे, मेरा मौला इल्मे माकान वमा यकून वमा हुवा कायन के आलम थे। बीबी उस अली के सामने फरमाती है मैं इल्मुल्लाह हूँ। अब अजमत बीबी समझ आएगी, मैं वो हिजाब खत्म करने लगा हूँ। अली मौला ने ये सुना ना, मुझे देखना, राजा अल कहकरा, ये बीबी से सुनकर मौला अली पलटे सो सही वापस, लेकिन बीबी को पुश्त करके नहीं पलटे। ओए होए होए होए, नहीं नहीं, अली ने बतूल को पुश्त नहीं की, मौला अली ने सैयदा को पुश्त नहीं की। जैसे रुख था ना ऐसे, अली उल्टे पांव ऐसे चलते गए। ओए होए होए होए, रुख चेहरा अली का बीबी की तरफ रह गया और बीबी मौला उल्टे पांव ऐसे चलते गए। जहां तक बीबी नजर आती थी अली उल्टे पांव चलते गए। बताना चाहते हैं हम इमाम होकर भी जिसे पुश्त न करे वो ही फातिमा है। इज्जत समझ आ रही है, मारिफत पहुंच रही है। मैं लाजी हूँ आपके आंसू चाहे जारी हो रहे, मैं लेकिन बात तो पहुंच रही है ना मेरी, मैं आगे बढ़ाऊ। मौला ऐसे उल्टे पांव चलते हुए बीबी जहां तक नजर आती थी बीबी को पुश्त नहीं की, बाहर तशरीफ ले आए मस्जिद, ये बैतु शरफ था, घर था, बाहर मस्जिद नबी में पाक नबी बैठे थे, मौला बारगाह नबुव्वत में हाजिर हुए। अभी कुछ कहा नहीं था कि नबी बोल पड़े। कुछ कहना चाहता हूँ यार, अभी कुछ फरमाया नहीं था, नबी बोल कर कहते हाँ हाँ आप मेरी बेटी के पास गए थे ना, उसने ऐसे ऐसे फरमाया है ना, हाँ या रसूल अल्लाह, फरमाते हैं या अली जिस नूर से अल्लाह ने मुझे और तुझे बनाया है फातिमा वही से खल्क हुई है। ये एक छोटी सी तजल्ली थी मैंने आपको सुनाई है कि इमामत का हिजाब न रहे बीबी के सामने। बड़ी जिम्मेदारी से बात मेरी दूर तक जा रही है और बुजुर्गान उलमा फजला समात भी फरमा रहे हैं और उलमा फजला सुन भी रहे हैं, तो मैं एक बात बिल्कुल इत्मीनान से कह रहा हूँ, नबी होना नबूवत, इमाम होना इमामत, शरीयत में आकर अल्लाह ने बतूल को नहीं दिया। कभी वक्त हो तो आपको बताएं शरीयत क्या होती है और हकीकत क्या होती है। शरीयत में आकर ये मनसबे एतबारी ये शरई इन मर्द शख्सियात के लिए था
बीबी के लिए नहीं रखा, लेकिन जो हकीकत है इमामत की, जो हकीकत है नबुव्वत की, जो कमालात नबुव्वत है, जैसे अली जैसे अंबिया में पाए जाते हैं वैसे सैयदा में है, जो कमालात और फजाइल इमामत है जैसे अली में है वैसे सैयदा में है। हम अल्लाह का रिज्क मौला के हाथ से खाते हैं। अब समझ लगी कि ये रिज्क भी मालिकन बतूल से आ रहा है। तो वो हिजाब अब थोड़ा सा ख़त्म हो गया है, मुतमैन रहूँ। ज़ाहिरन अक्सर हमें यही बयान किया जाता है ना कि बीवी नबी नहीं है, बीवी इमाम नहीं है। मैं भी कह रहा हूँ बीवी नबी नहीं है, बीवी इमाम बोलो नहीं है, लेकिन कभी अपने आप को इजाज़त न देना कि अगर शरीयत में नबी और इमाम नहीं है तो उनके फजाइल को अपने अंदर नहीं रखती। उन्हीं के कमालात को रखती है, बल्कि आदम से लेकर ईसा तक, बर्दाश्त कर लेना पीछे ना रहना, हजरत आदम से लेकर ईसा नबी तक जितने नबी मुरसलीन उलुल आजम नबी हैं, उन्हें नबुव्वत ही जहरा की चौखट से मिली है। हाँ, ये सैयदा का दर है, ये सैयदा का घर है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बड़ा मुतमैन हो गया हूँ। अब मेरी बात को आप समाप्त फरमाएंगे, मैं बात को चलता हूँ। मौजू आपके लिए ये रखा है, बीबी की ज़ात मुकद्दस अपने मकाम पर, बीबी का बदन मुनव्वर अपने मकाम पर, वो चीज़ें जो मेरी बीवी से मंसूब हैं उनकी क्या इज्जत है। यानी बीवी की मारिफत इस रास्ते से कि जो चीज़ें बीवी से निस्बत पा जाए कितनी इज्जतदार बन जाती है। क्या बात है, क्या बात है। यानी बीवी से निस्बत की कितनी अजमत है, बीवी की तरफ निस्बत पा गई है, उससे निस्बत पा गई तो उनको अल्लाह ने कितनी इज्जत दे दी है। निस्बत से, निस्बत सैयदा से इज्जत पाने वाली चीजें कौन सी हैं? जितने एक मजलिस से बाकी है कुछ चीजों का तज़किरा करूंगा। सबसे पहले शुरू कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं, अहम अहम चीजों का जिक्र करता हूं। एक, वो घर जिसमें बीवी रहती थी। क्या बात है तुम्हारी, क्या बात है तुम्हारी, क्या बात है आपकी, क्या बात है आपकी। घर ऐसे ही है ना, मुअर्रिख तो ऐसे लिखेगा ना कि इसी गारा मट्टी का बना हुआ था। बोलते हो मेरे साथ, हर बात का जवाब दोगे तो लुत्फ आएगा आपको। मुअर्रिख तो यही लिखेगा ना, भाई मदीने की मक्का की एक वही मट्टी थी जिससे घर बनाया गया था, वहाँ के पत्थर थे जिनसे घर बना दिया गया था। तो फिर जहन में आता है इसके घर भी हमारे जैसे हैं। तवज्जो कीजिएगा, क्योंकि उसी मक्का मदीना की मिट्टी थी, उसी मक्का मदीना के पत्थर थे, उसी मक्का मदीना की लकड़ियाँ थीं। यानी जिससे घर बनाया जाता है वो मटेरियल, वो सारी चीज़ें उसी मक्का मदीना की थी, ये जहन में आता है और उससे बीबी का घर बनाया गया। तो वो बंदा नाचीज आज की मजलिस से शुरू कर रहा हूँ। बीबी का घर ज़ाहिरन तो इन्हीं चीज़ों से बनाया गया था, मुअर्रिख ने भी लिख दिया। ज़रा फरिश्तों वाली निगाह से इस मिट्टी को देखें, और उस निगाह से देखें जैसे फरिश्तों ने आदम की मिट्टी को देखा था। क्या बात है तुम्हारी, क्या बात है तुम्हारी। सैयदा का जिक्र होता ही ऐसा है, आंसुओं में, वाहवा में, यानी हाय हाय में और वाहवा में ही जिक्र होता है। इसी तरह मुझे सुनते आओ, लेकिन इन दोनों चीज़ों से पीछे ना रहे। कोई बंदा ना हो, या हाय हाय में हो या वाहवा में हो, उसको कोई कमाल मिलेगा, कोई मारिफत मिलेगी, कोई चीज़ मिलेगी। अगर इन दो चीज़ों में नहीं हो फिर अपने मुकद्दर का रोना रोना मैं पीछे रह जाओगे। मैं तवज्जो चाह रहा हूँ, मुझे, मैं फिर एक मरतबा कह रहा हूँ, मुझे जुमले की तफसीर या तफसील देने की न पड़ जाए और मुझे जहमत न दे कि मैं उसको बातें रह जाएगी। मेरे साथ रहो, मैं जुमले आप तक पहुँचाऊँ। बीबी का घर ज़ाहिरन इन चीज़ों से बना हुआ था। आओ देखते हैं
अल्लाह ने आयात में बीबी के घर को क्या बताया? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बात बनती जा रही है, बस ये दरमियान वाले थोड़े हाँ ये हाथ छोड़ बैठेगा ना जल्दी उठेगा, आपको कर हाथ छोड़ कर बैठो जल्दी उठेगा, तवज्जो है, हाथ बांध के बैठे मैं देखता हूँ तो यूं करते वरना बैठ बांध के बैठा है। अल्लाह आपको ये जिंदगी दे, हयाती दे, नूर दे, मार्फत दे। भाई तवज्जो, कुरान में देखते हैं अल्लाह तबारक व तआला ने बीबी के घर का तज़किरा किया है, पीछे रह गए हो, ये इतनी बड़ी सैयदा है, अल्लाह इसके घर का कुरान में जिक्र कर रहा है। मैं इसी के घर का जिक्र करता हूँ, देखता हूँ कहाँ तक पहुँचते हैं, जितना आज वरना कल बहरहाल बात पहुँचाऊँगा। सूरह मुबारका नूर है, आयत नंबर 36 है, इसमें मैं पहले कह रहा हूँ सैयदा के घर का जिक्र है। अल्लाह से फरमा रहे हैं फी बुयूतिन अज़िनल्लाहु अन तुरफ़ा व युरफ़ा अन युरफ़ा व तुज़करा फी हस्मु युसब्बिहु लहू फीहा बिल गुदुव्वि वल आसा। घर है, मैं तर्जमा करता हूँ, फकत ये तर्जमे पर जब हम इक्तफा करते हैं ना, माफ़ करना, फिर कुरान की मार्फत हासिल नहीं होती। या तर्जमा ऐसे करें जैसे करना चाहिए, हम तर्जमा लफ्ज़ का कर देते हैं और फिर चाहते हैं मार्फत वो हो जो सलमान व अबू ज़र को मिलती है। तवज्जो, फी बुयूतिन, घरों में, घरों की खसूसियत अल्लाह बयान फरमा रहे हैं। फी बुयूतिन, अल्लाह ने ये इज़्न और इजाज़त दी है। यहाँ मेरे इंतहाई मोहतरम भाई तशरीफ़ फरमा हैं, फाजिल शख्सियत, आलम शख्सियत, मैं उन्हीं को मुलाहजा करके इसका सही जो मुराद वाला तर्जमा है वो अर्ज करने लगा हूँ। इज़्न, मुझे देखिए, इज़्न हर जगह पे यही इजाज़त नहीं होती जो हम एक दूसरे को देते हैं, और अगर इजाज़त भी हो तो ये नहीं है। यहाँ पर जब चीज़ों को देखते हैं अल्फाज की चीनिश को, तो अज़ीन अल्लाह, अल्लाह का इज़्न देना ये है कि अल्लाह चाहता है ये घर बुलंद होते रहे। यानी तकरीबन इज़्न इरादा और अल्लाह की चाहत के माना में चला जाएगा। अज़ीन अल्लाह, अल्लाह चाहते हैं, इज़्न तमाम लिखा अलामा तबतबाई रहमतुल्लाह अलैह ने भी लिखा, इज़्न तकवीनी है, ये इज़्न, ये जी हम एक दूसरे को इजाज़त देते हैं ज़ाहरी एतबारी, वो नहीं है, हकीकी है, वजूदी है। यानी अल्लाह का ये इरादा अज़ली है कि ये घर बुलंद रहे, ये घर बारिफ़त रहे, ये घर रिफ़त बुलंदी वाले रहे, ये अल्लाह चाहता है, ये अल्लाह का इरादा है कि ये बुयूत, बुयूत बैत की जमा है, बैत, बैत का माना भी करता हूँ, एक मतलब मैं तर्जमा कर लूँ वापस पलटता हूँ, इन इन घरों को बुलंद रखा जाए और इन घरों में अल्लाह के इस्म का जिक्र किया जाए। और ये घर ऐसे हैं जिसमें इस्मुल्लाह का जिक्र जारी रहता है, हमेशा इसमें जिक्र, इस्मुल्लाह का जिक्र जारी रहता है। और खसूसियत यह है, वह युसब्बे हो, वाव नहीं है, खैर युसब्बे हो लहू फीहा, इन घरों में अल्लाह के लिए तस्बीह होती रहती है, बिलगुदुब्बे वल आसाल, सुबह हो और आसर के वक्त, आसाल से मुराद आसल, आसर का वक्त है, आसर का यही वक्त जिस वक्त में आप बैठे हैं, मुकद्दर के सिकंदर हो, बीबी का जिक्र हो रहा है, गोया के बीबी के घर का दायरा यहाँ पर कायम हो गया है, वक्त आसर का है, जिक्र इस्मुल्लाह का है, बीबी उम्मो अस्माइल्लाहिल हुस्ना है, पीछे रह गए हो, मैं जोर लगाऊं तो आपको मतलब पर आप बोलें, कितनी बड़ी बात मैंने अर्ज की है, आइम्मा अस्माउल्लाहिल हुस्ना है, मेरी बीबी उम्मो अस्माइल्लाहिल हुस्ना,
मैं कोई आपका वक्त लेता हूँ है? इस तरह ये आयत का मैंने तर्जमे की हद तक आपको हदिया किया है। मैं इसकी शान में, शान नुज़ूल में या इसकी तफसीर में एक हदीस भी सुना दूं, फिर मैं अपनी बात को शुरू करता हूं। जब ये आयत नाजिल हुई ना, कोई घर है कि अल्लाह ने चाहा है वो बुलंद रहे, बारिफात रहे, हैं अज़न अल्लाहु अन युरफ़ा व युज़करा फ़ी हस्मो, वो बुलंद रहे और उनमें अल्लाह का जिक्र, बोल दो ना, अल्लाह का जिक्र कायम रह जाए, उसकी तस्बीह होती है, अल्लाह के लिए तस्बीह होती है इन घरों में, सुबह भी असर के वक्त भी ये तस्बीह होती रहती है। जब इन घरों का तस्करा किया पाक रसूल ने इस आयत के मुताबिक अपने असहाब के दरमियान कि ये कोई घर है, ये कोई घर है, तो एक सहाबी ने कहा या रसूल अल्लाह ये किन के घर हैं? आ हजरत भी तो जानते थे ये कैसे लोग हैं। हजरत ने भी आहिस्ता आहिस्ता शुरू किया, उसने पूछा ये किसके घर है? आ हजरत ने फरमाया हे या बुयूतुल अंबिया, ये जो घर है ना ये नबियों के घर है। अच्छा आप भी कहो नबियों को घर, कोई शक नहीं करेगा, मुझे कुछ यार बोलने दो, यानी आप भी जैसे उस वक्त में था, यानी अगर अंबिया के घर कहे गए हैं कि अंबिया के घर ऐसे हैं जिनमें अल्लाह चाहता है वो बुलंद रहे और जिनमें अल्लाह हमेशा अपने इस्म का जिक्र कायम रखता है, तो ये मान जाएंगे भी बुजुतुल नबी है, अंबिया बुजुतुल अंबिया नबियों के घर है। सारे खुश हुए। फिर उसने पता नहीं इलाही मसलहत थी, अल्लाह भी तो कादिर व कदीर है, जब वो चाहे तो फिर दुश्मनों से फजीलत उगलवाता है। एक और साहब ने आगे बढ़कर कहा अच्छा ये अंबिया के घर है, मौला बैठे थे ना मस्जिद में, तो मस्जिद में तो सामने बीबी का और मौला अली का घर था, दोनों का एक ही तो घर था। ये साहबी उठे और उस मौला और बीबी के घर की तरफ इशारा किया, इशारा करके कहता है ये अली और बतूल का घर भी उनमें से है। ठीक है भाई, ये अली और बतूल का घर भी या रसूल अल्लाह उन घरों में से है। पहले हजरत ने फरमाया नाम, हाँ मेरे साथ दो यार, मैं मौला का कलाम आपको हजम करवाना चाहता हूँ, मैं बच्चों की तरह आपके ये हदीस पढ़ के चला जाऊँ तो मेरे आने का क्या फ़ायदा है, भी तवज्जो करो, इंतहाई तवज्जो करो। उसने कहा बतूल का बीबी का घर भी उनमें से है, यानी अंबिया के घर में से है। हजरत ने फरमाया नाम, हाँ, यानी ये नाम कहकर आ हजरत ने साबित कर दिया कि जहरा का घर भी अंबिया के घर की सफों में आता। ओह मैं जुमला नहीं कैसे कहा आपको, यानी रसूल फरमाना चाहते थे अगर अंबिया का जिक्र हो कमालात के लिए सैयदा को बाहर ना समझना। मिल रहा है बात या नहीं? नहीं, हजरत फरमाया उन्हीं में से है, यानी ये नबी न होकर भी, आप तो ठीक है ना, ये नबी न होकर भी अंबिया के घरों जैसे है, ये भी इसके घर भी उन्हीं में से है। एक सतह बन गई ना, एक मार्फत की सतह आ गई कि बीवी के घर अंबिया के घरों में से है। फिर हजरत ने फरमाया मौका मिल गया है, एक खास सहाबी ने पूछा है अब सैयदा की शान पूरी बता दूं कि बात यहां बेटी की नहीं है, फकत यहां बेटी की बात तो है नहीं, इलाही इरादे की बात है, इरादा अज़लिया इलाहिया की बात है। तो मैं इनको कह दूं आगे नाम कहने के बाद आ हजरत फरमाते हैं बल हे या होवा अफ़ज़लुहा,
एक रिवायत में है मिन अफाव जेले हा, तर्जमा सुनिएगा, पहले क्या फरमाया था कि ये सैयदा का घर अंबिया के घरों में से है जिनको अल्लाह ने बुलंद किया हुआ है, फिर फरमाया बल्कि ये अंबिया के घरों से भी अफजल है। जितना मुकद्दस हो आदम इब्राहिम हजरत नूह हो इस्माइल का घर सैयदा का घर उससे भी अफजल है। मैं बड़ा राजी भैया आपकी तवज्जो पर, बड़ी मेहरबानी आप लोगों का, शुक्रिया आप लोगों का, आप तवज्जो में समात फरमा रहे हैं, इंतहाई मौला आपको नूर मार्फत और देता चला जाए। फरमाया अफजल है, पीछे नहीं रहोगे, थकेगे तो नहीं, मैं बार बार कहता हूँ मेरा जुमला हर में मतलब होता है, पीछे ना रहा करो। जिस सैयदा का घर अम्बिया के घर से अफजल हो, खुद जात सैयदा अम्बिया से कैसे अफजल हो। अभी घर तो बाहर की शय होती है, एक निस्बत से होती है ना, उसमें अंबिया रहते थे, इसमें सैयदा रहती है। ओए ओए ओए। एक घर में हजरत इब्राहिम मूसा ईसा रहते हैं, एक घर में यकता सैयदा रहती है, बर्दाश्त नहीं हो रहा, बीबी रहे तमाम अंबिया के घरों से अफजल। तो मानना पड़ेगा क्योंकि घर में वो रह रही है जो अंबिया से अफजल है, क्योंकि अंबिया से अफजल है लिहाजा उसका घर भी नबियों के घरों से अफजल है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये एक तमहीद थी जो मैंने आपको सुना दी, इसी तमहीद में बीबी की फजीलत थी। अब बीबी की फजीलत को कुछ खोल कर बयान करने की कोशिश कर रहा हूँ, यानी बीबी के घर की इज्जत बताना चाहता हूँ, तो उससे बीवी की इज्जत समझ आएगी, बीवी की मारिफत हासिल हो जाएगी कि बीवी का घर है क्या। मैं वजूद से शुरू कर रहा हूँ, लफ्ज़ अल्लाह के हूँ ना, कलमात यानी आयात यानी अल्लाह का कलाम हो तो बंदे को अल्लाह के कलाम से लज्जत हासिल करनी चाहिए। वही जो 20 30 50 60 70 साल सुनते आ रहे हैं तर्जमे, उन पर इक्तफा करना ईमान में इजाफा करने वाले मोमिन की शान नहीं है। ठीक है रहा हूँ ना, हमें कहा गया हमेशा ईमान में क्या करते रहो, इजाफा करते रहो, ये हम मुवज़्ज़फ़ हैं, ये हमारे ऊपर तकलीफ़ है कि हम अपने ईमान में हमेशा आगे बढ़ते रहें। जो बंदा ईमान में रुक जाता है बस रुक जाता है। हाँ सुनिएगा मेरा जुमला, ईमान में बढ़ते रहेंगे ना, पता है क्या फ़ायदा होगा, मुझे देखना, कुरान में अल्लाह फरमाता है ज़ादत हुम ईमाना, ईमान बढ़ता रहता है, ईमान बढ़ता रहता है, और ईमान का बढ़ना मारिफत के बढ़ने से आता है। ये मजलिसें इसलिए कायम की जाती है कि आपकी मारिफत में इजाफा हो ताकि ईमान के दर्जों में ऊपर बढ़ जाए। तो हमने आपको सही अमल की तारीफ ही नहीं सुनाई, बताया ही नहीं है कि मोमिन बुलंद कैसे होता है, और फिर अपने बेचारे उनका कसूर भी नहीं है, मैं तो नाराज़ नहीं होता हूँ लेकिन बातें बड़ी कर देती हैं, मुझे अफसोस हो जाता है उनके ऊपर के बेचारे खुद रह जाएंगे, कहते सी तबलीग करो, तवज्जो है, कसम बखुदा जब से मिंबर पर बैठा हूँ ना अभी तक जिसको कुरान तबलीग कहता है मैं बयान कर रहा हूँ, जिसको अल्लाह का रसूल तबलीग कहता है बयान कर रहा हूँ, तवज्जो है आप साहिबान की, यानी यही है, इसी के साए में आपको दावत दी जाती है नेकी की तरफ, दावत दी जाती है बुराई की तरफ, वो दावत देने वाला मैं नहीं हूँ, वो आपका ज़मीर होता है। जब मारिफत में ईमान में बुलंदी आती है ज़मीर खुद कहता है गुनाह से बच जा सजदे में गिर जा। मैं राजी आप पर, सैयदा आप पे राजी रह जाए, बढ़ू आगे बुजूत। अच्छा उन कलमात से मैंने कहा था लज्जत लेनी चाहिए, बुजूत एक लज्जत दिलवाता हूँ,
शायद आपने न सुनी हो क्योंकि नहीं बयान होती मिंबर पे। मौलाना साहबान कहते हैं ये चीज़ें किताबों की हैं, मिंबर पर जो है ना बस ऐसे सादा सादा सरसरी बातें किया करो। माफ़ करना, ये हमें जाहिल रखने की नाकाम साजिश है। ये कौन सा तरीका है भाई? भाई अल्लाह ने इतना बड़ा कुरान बयान किया है, हज़ारों आइमा ने फरामीन अहादीस पढ़ी है, वो किसके लिए पढ़ी है मौलाना? वो किताबों में पढ़ी रहे, तो आप पढ़ने आते हैं कि उनको समझे। आप इसलिए समझते हैं कि अपने बुजुर्गों को, अपने भाइयों को, अपने घर वालों को आकर बयान करें। वो बयान करने का बेहतरीन तरीका यही मिंबर है। असल में आपका भी कसूर है ना, आप भी तो कहते हैं हमें इल्मी बात ना सुनाओ, बस ये ऐसे सादा सादा। अभी खेत से वापस आए हैं, थके हुए हैं, अभी दुकान से वापस आए हैं, गौर ही नहीं कर रहे मेरी बात पर। बारह तरफ है नहीं, कुछ मसला है तो दोनों तरफ का मसला है, दोनों तरफ ने ज्यादती की है। और मैं चाहता हूं ना मैं ज्यादती करूं आपके हक में, ना आप ज्यादती करें अपने हक में। तवज्जो है तो आपको हर्ज करता हूं। फिर बुजूत, बुजूत बैत की जमा है। अरबी में बैत का तर्जमा क्या करते हो बोलो? आप उर्दू में क्या कहते हो? घर। आज पहली दफा कह रहा हूं बैत का माना घर नहीं है। अजीब है, आप घर किसे कहते हैं? आप घर किसे कहते हैं? एक चार दीवारी बनी हुई हो, उसके अंदर चंद कमरे हों, एक हो या दो हो या जितने हो, उस चार दीवारी के अंदर सेहन हो या जो भी हो, इसको क्या कहते हो? घर कहते हो। अरबी में ऐसे घर को दारुन कहा जाता है। बड़ी तवज्जो करो, यानी ये घर वाला माना जो है ना, ये घर वाला माना, इसका माना अरबी में लफ्ज है दारुन। अगर अरबी में जिसको दार कहते हैं, हम उर्दू में उसको घर कहते हैं। अब कुछ कहना चाहता हूं तो बैत का क्या माना है जाकर लुगत की किताबों को देखो। बैत अगर सादा करके लफ्ज अर्ज करूं, बैत कहते हैं उस कमरे को जहां पर आप रात गुजारते हैं। भाई तवज्जो नहीं की आप लोगों ने, यानी बैत का माना वो कमरा होता है। अब समझ में आया है? वो पूरा घर नहीं होता। अब कुछ बात मेरी पता नहीं कैसे पहुंचेगी। यानी आपके घर में जो आप जिस घर में माना लेते हैं, यानी एक चार दीवारी है, ठीक है, एक चार दीवारी है, उसमें दो तीन चार कमरे हैं, ठीक है, सेन भी है। फिर आप उन कमरों को नाम लगाते हैं, ये अब्बा जी का, मेरा साथ देना। अगर मैं लफ्ज़ सही पहुंचा सका ना, आसमान तक जाओगे मारिफत में। मेरे लफ्ज़ सुनिए, अब्बा जी का ऐसा है ना, ये बड़े भाई का, ठीक है, ये अम्मा जी का कमरा, ठीक, बात समझ में आ रही है ना? यानी घर में कमरे तकसीम होते हैं। घर होता है पूरी चार दीवारी, उसके अंदर होते हैं कमरे। अरबी में घर को कहते हैं दारुन, दार में होते हैं बुयूत, घर में होते हैं कमरे। अरबी में कह रहा हूं दार में होते हैं बुयूत यानी कमरे, बुयूत यानी कमरे, ठीक कह रहा हूं ना? ये फुलां का घर, आप तवज्जो करो ना, फुलां का घर आप नहीं कहते। एक घर में आप क्या कहते हैं? ये फुलां का कमरा, ये फुलां का कमरा, ये फुला का कमरा। पूरी बात समझ में आ गई? एक है दारुन, दारुन नबी, नबी के घर, नबी के घर में होंगे बुयूत यानी कमरे। तो नबी ने कमरे तकसीम किए हुए थे, ये नबी की जौजा का कमरा, ये नबी की बेटी का कमरा, ये नबी की बीवी का कमरा। अब समझ में आ गई? एक घर है उसे कहते हैं दारुन, दारुन और घर में होते हैं कमरे, कमरा को कहा जाता है बैत, बैत की जमा है बुजूत यानी नबी के घर में कमरे थे। एक कमरा नबी की बीवी का था, एक कमरा नबी की बेटी का था। चादर तदहीर वाली आयत घर में नहीं नबी की बेटी के कमरे में नाजिल हुई।
पीछे रह गए हो। नहीं नहीं मैं ऐसा बंदा ही नहीं हूं। तवज्जो करो, तुम्हारे जहन से अभी तक वो 20-30-50 साल वाला माना नहीं निकल रहा कि हमारे बुजुर्गों ने तो हमें माना बताया था घर, और हम घर समझते थे। ये मुहम्मदी आज नया आ गया है। नहीं, अल्लाह की कसम मैं नया नहीं हूं, वो हकीकत आपको सुनाई नहीं गई। चाचा परेशान है ये आपके पीछे वाला, मुझे देख ठीक कह रहा हूँ या नहीं? कहा वाह वाह, ऐसे बैठे हो जैसे मैंने कोई मुसीबत बना दी हो आपके लिए। तवज्जो है आप साहबान की? ना ना, मैं ये जब तक जहन से नहीं निकालोगे आगे बढ़ूंगा नहीं। आपने मुझे दुआ दी है, दाद दी है, लेकिन ऐसे घबरा कर ये कैसी बात कर दी है? दीन मोहम्मद जाकिर होकर परेशान बैठा है। जाकिर इसके दोस्त मौलवी ऐसी बात करते ना, ये छत पे चढ़ जाता है। राजी मैं आप पर, सैयदा आप पे राजी रहे। नहीं नहीं, लुत्फ वाली बात नहीं है। मेरा नबी कितना मेहरबान और दकीक है। नबी के घर में कमरे थे, आप तो जुमला याद कर लो, नबी के दार में बैत थे। ओए होए होए होए, नबी अपने घर से कभी जौजा के घर से निकलकर बेटी के घर पे आता था, तो इस घर से मुराद ये है जौजा के कमरे से निकलकर बेटी की बारगाह में आता था। और समझो आज हकीकत सुन लो, ये जो मस्जिद उन नबी थी ना, उसमें घरों के दरवाजे नहीं थे, हर एक के कमरों के दरवाजे खुलते थे। बाबुल किबला के सामने था बैतु ज़हरा, हजरत का कमरे का दरवाजा, सैयदा के कमरे का दरवाजा खुद मस्जिद में खुलता था। मैं घर की इज्जत बताना चाहता हूं, उसी में खुलता था। और फिर हदीस से सद्दुल अबवाब आई, नहीं आया क्या आया है? सुद्दू अबवाबकुम, तुम अपने घरों के यानी इस कमरों के दरवाजों को बंद करो। ये जो तुमने आकर मस्जिद के करीब अपने कमरे बनाकर ना दरवाजे मस्जिद में खोल दिए हैं, गौर ही नहीं किया आपने, बंद करो इसको। लेकिन सैयदा का दरवाजा खुला रहे। सैयदा के कमरे का दरवाजा खुला रहे। नहीं, हदीस तो मैं पहले आपको सुना चुका हूं ना। अभी मैं इस बैत के हकीकी दकीक माना की तरफ नहीं गया, ठीक है? मैं भी इसी पर जो आप थोड़ा सा राइज है वही आप तक सुना रहा हूँ। उस तहकीक के लिए अगर आपने आज ठीक सुना तो कल सुनाऊंगा, ठीक है ना? यानी आपकी तैयारी हुई तो कल सुनाऊंगा। ओ भाई, आते जो हो बीबी की मजलिस में तो बीबी का सदका बंदा इल्म भी ले जाए, मार्फत भी ले जाए। ये क्लास लगी हुई है, फिर वही हो बातें जो पहले थी, है? फिर हमारी मजलिसें रखने का फ़ायदा क्या है? ठीक है, मसाहब तो भाई भी पढ़ देते हैं, कोई और भी पढ़ देगा हदीस, तुझे कोई ना कोई मौलाना बिलाकर सुना देगा। जब मुझे सा फकीर कोई आता है तो उस हदीस का मगज निकाल कर आपके कल्ब आली तक पहुँचाया जाए, ताकि कुछ हमारी मारिफत में इजाफा हो जाए। अल्लाह फरमा रहे हैं फी बुयूतिन, कुछ कमरे ऐसे हैं। अब आपके लिए मुझे ये लफ्ज़ बोलना पड़ता है, क्या कहूँ? अरब तो कहेगा, अरब घर को जिस माना में हम लेते हैं वो दारुन कहता है, ठीक है? ये ज़हन में रखना, वो क्या कहता है? दारुन कहता है। बैत उस कमरे को कहा जाता है। मैं वापस पलट कर आ गया,
उस कमरे को कहा जाता है जिसमें रहा जाए, जिसमें बाहर से थका मांदा आकर अपनी थकावट दूर करे, जिस जगह पर आकर अपने आप को मुतमईन समझे। ये सारी लफ्ज़े अहादीस की है, मैं आपको हदिया कर रहा हूं। जहां पर आकर सुकून पाए, जहां पर आकर आराम पाए, मुझे नबी की नबुव्वत की कसम, हजरत को अपनी बीवियों के कमरे में सुकून नहीं मिलता था। जब भी थका हुआ आता था सैयदा के कमरा में आता था। हदीस के साथ पढ़ते हो ना, बोलो हदीस के साथ पढ़ते हो ना, जरूर पढ़ा करो। हदीस के साथ जिस बंदे की जिंदगी में आ जाए, नहुसतें दूर हो जाती हैं, रहमतें नाजिल हो जाती हैं। अपनी जिंदगी में राज करो। जो बंदा हर रोज अपने घर में एक मरतबा हदीस के साथ पढ़ ले, अगर 40 दिन के अंदर हर नहुसत दूर ना हो जाए, हर बरकत नाजिल ना हो जाए, तो कहना हर रोज पढ़ के अपने घर वालों में एक मरतबा तिलावत करके सो जाओ रात को। 40 दिन के बाद अपनी जिंदगी देखना। और जिसकी बंदे की पूरी जिंदगी में ये आ जाए, हदीस किसा फकर मजलिस अज़ा में तो नहीं पढ़ी जाती, हर जगह पे पढ़ा करो, अपनी जिंदगी में दाखिल करो। तो हदीस किसा लफ्जों में पढ़ा करो, उसके महानी को समझा करो, उसके हकायक की मारिफत हासिल किया करो। उसमें आ हजरत जब आए हैं, गौर ही नहीं किया सही, हवेली पूरी थी, कमरे सारे थे, किसी जौजा के कमरे में नहीं गए। गौर ही नहीं कर रहे मेरी बात पर, यानी अब वही लफ्ज़ घर माना कमरे वाला जहन में रहे, अपनी किसी बीवी के घर में नहीं गए। सैयदा के दर पर खड़े होकर फरमाते हैं इजाजत है अंदर आ जाओ। ये हवेली, ये दरवाजे, ये सारे कमरे, सारों को छोड़ा, बीबी के दरवाजे पर आए, इजाजत है अंदर, मौला बाबा क्यों नहीं, और कहा क्या है, और कहा क्या है, फरमाया क्या है, बेटी मैं अपने बदन में कमजोरी एहसास कर रहा हूं। कोई बात समझ में आई है, जहरा के घर की इज्जत, सैयदुल अंबिया को कमजोरी का एहसास हो तो कमजोरी को कुव्वत में बदलने के लिए बतूल के घर में तशरीफ लाते। तो बस समझो ना, यहां रिश्तों की बातें नहीं है, इलाही निजाम की बात है। यहां फकत रिश्तों की बातें नहीं है, बात रिश्तों वाली है ही नहीं। बतूल, मैं अपने बदन में ज़ाफ कमजोरी एहसास कर रहा हूं, यही नहीं है हदीस किसा में, यही नहीं है। तो घर उसको कहते हैं जहां पर आकर इंसान को सुकून मिले। कसम ब खुदा सरवर कायनात के लिए सुकून का जो घर था वही था जहां सैयदा रहती थी। फी बुयूतिन, बड़ी तवज्जो देना, जहां पर सैयदा रहती थी। तो इस तरह दरवाजे थे सारे मस्जिद में, बोलो, खुलते थे, यानी वो कमरों के दरवाजे थे जो मस्जिद में खुलते थे। अब समझ में आ गई बात, सारे इस तरह थे। तो अल्लाह ने फरमाया इनको कहो अपने दरवाजे बंद करो, ठीक है। ये हदीस मैं एक और जाविये से इसी मजलिस आपके खमसे में कहीं पर पढ़ चुका हूँ, एक जुमला में कहना चाहता हूँ आज के मौजू के मुतालिक। फरमाया
इन तमाम के कमरों को और घरों को बंद कर दो। बंद कर दिया गया, अल्लाह का हुक्म था ना, और एक सैयदा का दर खुला रह गया। बीबी समझाने के लिए और अपनी इताअत नबी दिखाने के लिए ना, बीबी भी अपने घर के दरवाजे पर आकर बैठ गई। रिवायत में जैसे मैंने पढ़ा है, बैठ गई, हसन और हुसैन छोटे से थे ना, साथ उनको भी ले आई। इब्ने अब्बास खुद कहता है, सैयदा अपने घर के दरवाजे पर ऐसे बैठी थी जैसे शेर अपने बच्चों के साथ बैठा होता है। बीबी ऐसे तशरीफ फरमाती, ये गुजरे, कहा आप यहां बैठी हैं, आया आपका दरवाजा भी बंद हो गया है? बीबी फरमाती है, नहीं, बाबा के इंतजार में हूं, बाबा के इंतजार में हूं, सरवर कायनात तशरीफ लाए। बीबी ने कहा, बाबा मेरा दरवाजा भी बंद होना है? गौर करना, मैं रिवायत को निचोड़ कर हत्या करना चाहता हूं। बेटी का सर चूम के फरमाते हैं, नहीं नहीं, ये अल्लाह का फरमान तेरा दर खोला रखने के लिए आया। जिनके दर बंद होने हैं वो और है, तू और है। अच्छा, फी बुयूतिन, ये घर है, अब तवज्जो करो, नबियों का घर पाक होते हैं या नहीं? बोलो, अंबिया के घर पाक होते हैं ना, और सैयदा का घर अंबिया के घरों से क्या है? अफजल है। तो जितना घर हजरत इब्राहिम और मूसा और ईसा का घर पाक है, उससे ज्यादा ताहिर है सैयदा का घर। एक मिनट, कुछ कहना चाहता हूं। मुसलमान जरा सोच तो सही, सैयदा के घर से नबियों के घर नहीं मिल सकते, तू अपनों को सैयदा से कैसे मिला रहा? उसके घर की तहारत नबियों के घर की तहारत से भी अफजल है। तो आप तो मान जाना, ये वो इस्मतुल्लाहिल कुबरा है कि अंबिया जिसकी दरवाजे पे आकर इस्मत की भीख ले जाते हैं, वो यहां से, ये ताहिरा है, ये ताहिरा है। बीबी ऐसी ताहिरा है कि जिसके घर के ऊपर वो कदासत इलाहिया, तहारत इलाहिया, अल्लाह की पाकीजगी का खैमा है कि कायनात में जिसको भी तहारत मिलेगी वही होगा जिस पर सैयदा राजी हो। जिस पे सैयदा राजी उसी को तहारत मिलेगी, जिस पे वो नाराज है वही तो नजस होता है, वही तो रिज्स होता है। अगर अपने आप को पाक करना चाहते हो मुसलमानों, सैयदा को राजी रखो। आओ सैयदा को राजी रखो। सैयदा के कातलों को इमाम मानकर सैयदा राजी नहीं होती। गौर ही नहीं किया मेरे बात पर। इतना पैगाम तो देना मेरा हक है ना, मेरा हक है ना। जमीन बन गई है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं कुछ कहना चाहता हूँ आपको, आखिरी जुमला कहकर मेरी आज की मजलिस तमाम है, और मैंने मार्फत के जीने कुछ आपको हदिया दिए हैं, तैयार होकर आना, कल इससे आगे मैं चलूँगा। सैयदा का घर कसम ब खुदा क्यों इतना ताहिर है, क्यों इतना बुलंद है, क्यों इतना बुलंद है? अयुरफा, उसको अल्लाह ने बुलंद रखा हुआ है। तमाम रिफातें जितनी भी हैं वो सैयदा के घर में हैं, तमाम बुलंदियां जितनी भी हैं वो सैयदा के घर में हैं। क्यों? इसलिए कि ये सैयदा का घर होने से पहले खुद अल्लाह का घर है। मैं आपसे तवक्को यही रखता हूं कि इस अंदाज में सुनो, इसी तरह सुनो, मारिफ सुनो, हकायक सुनो। सैयदा का घर इसलिए अफजल है
कि ये अल्लाह का घर है। अगर काबा अल्लाह का घर है तो सैयदा का घर बरतर है इससे कि वो भी अल्लाह का घर हो। काबा अल्लाह का घर हो सकता है, सैयदा का घर अल्लाह का घर कैसे नहीं हो सकता? इसीलिए इस घर में कोई भी लफ्ज़ सुनना, कोई भी इलाही बंदा, अच्छा अच्छा ये लफ्ज़ सख्त होगा, और लफ्ज़ बोलता हूँ, कोई भी इलाही नुमाइंदा, अब ठीक है ये तो ठीक है ना, इलाही नुमाइंदा कौन है बोलो, इलाही नुमाइंदे कौन है? नबी। इलाही नुमाइंदे कौन है? फरिश्ते। इलाही नुमाइंदे कौन है? जिब्रील। इलाही नुमाइंदे कौन है? वाकई मोमिन सलमान व अबू ज़र जैसे। अब जुमला जहन में आए, कोई भी इलाही नुमाइंदा ज़हरा के घर में बगैर इजाज़त के दाखिल नहीं है। बहुत बड़ी फजीलत का जुमला मैंने आपके दामन मारिफत में डाला है, कोई भी इलाही नुमाइंदा इस घर में बगैर इजाज़त के नहीं आता, कोई इलाही नुमाइंदा इस घर की बेहुरमती नहीं करता, इस दर की बेहुरमती नहीं करता, क्योंकि उसको पता है ये अल्लाह का घर है, ये बड़ा पाक घर है, ये बड़ा पाक दर है। मैं रिवायत कल सुनाऊंगा, एक जुमला कह देता हूं, पाक रसूल फरमाते हैं बाबुहा बाबुल्ला, यानी सैयदा के घर का दरवाजा भी अल्लाह का दरवाजा है। कहां बैठे हैं आप यार? तवज्जो आपने फरमाई है। बस मैं कुछ कहना चाहता हूं, जितने इलाही नुमाइंदे थे वो नबी हूँ या फरिश्ते, वो तआज़ीम करते थे, वो एहतराम करते थे, वो बग़ैर इजाज़त के नहीं आते थे, लेकिन जितने शैतान वाले थे, अजरकुम अल्लाह, क्या बात है तुम्हारी मालफत की, बीबी आप पर राज़ी रहे, जिन पे अल्लाह नाराज़ था जो शैतान के नुमाइंदे थे वो बेहुरमती करने के लिए बग़ैर इजाज़त के दाखिल। अब आपको ये जुमला समझ में आएगा, बीबी दो आलम ने क्यों फरमाया दरवाजे पर आने वालों को देखकर कि तुम उस घर को जलाओगे जहां पे ज़हरा रहती है। इस जुमले को समझो यार, ये बीबी उसको बताना चाहती थी, मेरे बाबा नहीं बताते थे जहां ज़हरा रहती है वहां अल्लाह राजी होता है, जहां ज़हरा रहती है वहां अल्लाह की तरफ से तहारत होती है, जहाँ ज़हरा रहती है वहाँ पर अल्लाह की तरफ से अजमत होती है। अल्लाह फरमाते हैं जहाँ पे बीबी रहती है वो मेरा घर है। आप समझ में आ गया? जहाँ पे मेरी करीब रहती है वो मेरा घर है। बीबी ने इसलिए फरमाया तुम उस घर को जलाओगे जहाँ पे ज़हरा रहती है। बीबी फरमाना चाहती थी मेरे घर की बेहुरमती करेगा, ये मेरी बेहुरमती नहीं है, ये अल्लाह की बेहुरमती है। ये अल्लाह के घर की बेहतरामी है। बीबी फरमाती थी किसी अंदाज में तो हिदायत पा जाए। हादिया बर हक की हादिया बेटी थी बीबी, इन हस्तियों ने आखिर वक्त तक अपने कातिल को हिदायत की है। मैंने ठीक कहा? अली मौला ने मस्जिद कूफा में आकर 19 में रमजान को हिदायत की है ना कातिल की। फरमाते हैं उल्टा ना सोया कर, यही है ना, वो मस्जिद में सोया हुआ था, बात मेरी समझ रहे हो? फरमाते हैं उल्टा ना सोया कर,
शैतान सोता है सीधा सोया कर दाएं तरफ, जो मौला ने हिदायत की ना। बाबा इलाही हादी वो होते हैं जो सामने नहीं देखते, कातिल है हमारा या कोई और है। इमाम हुसैन ने भी कातिल की हिदायत की है आखिरी वक्त में, फरमाते हैं मेरे कत्ल में मेरे खून में हाथ रंगीन न कर, हिदायत कर रहे थे। अब सुनो, जिनको समझ आई है वो मातम किया है, मैंने जहा ये जुमला कहा है। अब बीवी के घर जलाने वाले आए, बीवी ने हिदायत की है, फरमा दी है ये घर वो है जहाँ नबी रहता है, ये घर वो है जहाँ नबी इजाजत लेता है, ये घर वो है जहाँ मैं सैयदा रहती हूँ। हिदायत कर रही थी ने हया आ जाए, ये मेरे घर की बेहुर्मती न करे, लेकिन इन्होंने कहा जो भी है हम जला देंगे। बीबी हिदायत करती रही। एक और पर्दा हटाऊं आपके जहनों से, कितने लोग आए थे, कितनी लकड़ियां लाए थे, वो हमारे जहन में आता है बस एक लकड़ी कुछ आग लगा के आ गए हैं। एक लकड़ी को मैंने खुद रिवायत में पढ़ा है, इन बंदों ने जिनके वो लकड़ियां जिन्होंने जमा की हैं उनके नाम भी लिखे हुए हैं। तवज्जो आप कर रहे हैं, उनके नाम भी लिखे हुए हैं। मैं आपको हदिया कर रहा हूं, इन जालिमों ने इतनी लकड़ियां जमा की हैं, बीबी का दर जलने के बाद सलासीन यौमन 30 दिन तक मदीने वाले वही लकड़ियां घर ले जाकर चूल्हे जलाते रहे। शाबाश, ऐसे रहो यार, यार नबी की एक ही तो बेटी थी। ओ जालिमो तुमने किया क्या है, पूरे घर को खत्म करना चाहते थे। ये तो मशीयत इलाही सामने आई कि फकत दर जला। हकायक सुना करो हकायक, ये अगर नहीं सुनोगे तो फिर उन गलत बातों पर पहले की तरह न रह जाएगा। वो ये पूरा घर जलाने आए थे, ये अल्लाह ने नहीं चाहा कि पूरा घर जले, डर जला। वो बची हुई लकड़ियां इतनी थी, 30 दिन तक मदीने के लोग ईंधन लेकर जाते हैं। अब तो मान जाओ थोड़े लोग नहीं थे, 4000 मर्द थे बीबी का घर जलाने। बीबी ने पूरी जिंदगी में इतनी बुलंद आवाजें नहीं सुनी थी जितना इन जालिमों ने आकर बुलंद बोले। बीबी रो कर कहती है, नबी बाबा जहां तू इजाजत मांगता था बुलंद आवाज से बोल रहे हैं। अजरकुम अल्लाह, मैंने इतने साल मसाहिब बीबी के पढ़े हैं, कोशिश करता हूँ वो सख्त रिवायात न पढ़ूँ या एक या इशारे से गुजर जाऊँ। आपके यहाँ मेरे मुझे नहीं आया, 5वां साल है मुझे, 6ठा साल है पढ़ते हुए, ये 5 या 3 मजालिस जैसा भी है, मैं बड़े इशारे से गुजरता हूँ। बस औकात उलमा मुझे कहते हैं कि बोला क्यों नहीं सुनाते आप, अल्लाह पाक की कसम है न दिल चाहता है न जबान पे जरूरत होती, वरना दरवाजे का हाल सुनाए हमें मर जाना चाहिए। इन्होंने घर को आग लगा दी, बीबी दरवाजे के पीछे थी। एक जुमला सुनाता हूं फकत एक जुमला, बीबी दरवाजे के पीछे थी, इन्होंने आग लगा दी, दरवाजा जलने लगा, दरवाजे में एक लोहे की मेहक लगी हुई थी, वो आग की वजह से सुर्ख होना शुरू हो गई। मातम करो तो फिर रिवाज सुनाता हूँ, मातम पहले करो, कहो ना है जहरा, ये करबला से मसाइब कम नहीं है। सादिक मौला फरमाते हैं करबला में बहुत मसाइब आए,
लेकिन हमें अम्मा का दर ज्यादा दुख देता है। जाहिरन वो दर था, वो दर लकड़ी का था, लेकिन आग से गर्म था, लोहा आग से गर्म हो चुका था। दर के पीछे पत्थर की दीवार थी। ये बहुत सारे बंदे थे। जैसे रिवायत है, मैं आपको वैसे सुना रहा हूं लेकिन नरम लफ्जों के साथ आपने मातम करना है। इस जलते हुए दरवाजे को बहुत सारे लोगों ने धक्का दिया। इस तरफ तनहा जहरा थी। बीबी ने ऐसे अपना हाथ आगे किया। इन जालिमों ने जलते हुए दरवाजे को धक्का दिया। फकल अल बाब वबदा अला जम्बहा। और मैं मर जाऊं। जब इन्होंने जलते दरवाजे को धक्का दिया, दरवाजा उखड़ कर बतूल में गिरा, दरवाजा उखड़ कर बतूल में गिरा। इसका गिरना था, अल्लाह की कसम, पसली भी टूट गई, सीना भी जख्मी हुआ। मोहसिन ऐसे शहीद हुए जैसे कर्बला में असगर तीर से शहीद हुआ। आखिरी रिवायत, सबके आंसू हैं, मैं चाहता हूं मातम हो जाए। कभी मसाइब मकतूल सुनाता है, कभी मसाइब कातिल सुनाता है। जो कातिल ने किया उसका एक जुमला मैं आपको सुना रहा हूं। बतूल के कातिलों में से एक कातिल ने कहा, किसी इसने कहा, एक जगह पे थोड़ा सा मुझे रहम आया, फिर अली याद आया। जुमला सुनो, कहते जब बीबी पर दरवाजा गिरा ना, हमने दरवाजा हटा के बीबी को मारा। ये जालिम कहते हैं हमने बीबी को मारा। कहते है कोई इतना जोर का ताजी आना लगा, बीबी की चीख निकल गई। रोकर कहती है, बाबा बाबा बेटी जख्मी हो रही है। ये कातिल कहता है, लहजे के लिए मेरे दिल में नरमी आई। सुनना, अल्लाह पाक की कसम है, लफ्ज है। फिर ये जालिम कहता है, अली का बोग्ज मुझ में जोश मारा। मैंने कहा, अली ने हमारे बड़ों को कत्ल किया है, दूसरा ताजियाना जारा को जोर से मारा। हबीबी कहती है, बाबा ओ मेरा बदन नीला हो गया। हाथ बुलंद करो, अब फरियाद करें, फरियाद करो, यही तो फरियाद के लिए आते हो। हाथ बुलंद हो। बीबी की मसाइब को जेन में रखकर बीबी को पुकारे, या जहरा। आप खुद कहें, खुद कहें, या जहरा। कभी किसी ने आप में से अपनी बीमार माँ को भी तो पुकारा होगा। ये सैयदा है और जख्मी है और शहीदा है, उसको पुकारो ना, दिल से वैसे पुकारो, ऐसे फरियाद करो जैसे फरियादी फरियाद करता है, या जहरा। हाथ बुलंद हो, कुछ लोगों के हाथ नीचे, या जहरा है दुख, या जहरा हाय जख्मी जहरा। आओ, इसके मुंतकिम बेटे अपने इमाम को पुकारते हैं, मौला आ जाओ, आ जाओ, अपनी अम्मा का इंतकाम ले लो, हम गरीबों को भी साथ शामिल करो, हम भी इंतकाम लेने वाले बन जाए। बुलंद आवाज से, दिल से कहो, या साहिब अज़्ज़मा, या साहिब अज़्ज़मा। शाबाश, कहते रहो, या साहिब अज़्ज़मा। परवरदिगारा, मौला के ज़हूर में ताजीन फरमा।
हमें उनकी फौज से मैसूर फरमा, मौला के कदमों में शहादत नसीब फरमा। पाक अल्लाह तुझे वास्ता अपनी इज्जत और जलाल का, हम गुनाहगार हैं खताकार हैं, सैयदा को हम पे राजी फरमा। जितने अजादार बीबी की मजलिस में आए हैं उनकी इज्जत माल नामूज की हिफाजत फरमा, उनके दुनियावी नुकसानात को पूरा फरमा, बिल अखस इन्हें मारिफत और ईमान में मजीद नूर अता फरमा। परोदिगारा तुझे वास्ता अपनी इज्जत और जलाल का, जो मरीज हैं सेहत कामिला आजिला अता फरमा। मेरे भाई ये मोमिन मरीज हैं, इनको सेहत कामिला आजिला अता फरमा। किबला मेरे भाई ताहिरी साहब मरीज हैं, परोदिगारा उनको सेहत कामिला आजिला अता फरमा। और हाजरीन मोमिनीन मोमिनात में जो भी मरीज हैं, जितने भी मरीज हैं, जो जो मरीज हैं, आपकी निगाह में, आपकी याद में, आपके जहन में, घर में मोमिनात माएँ बहने जो भी मरीज हैं, तमाम को सेहत कामिला अता फरमा। बे औलाद मोमिनीन को हजरत मोहसिन का सदका मैं कोमल मुकद्दस में हजरत मोहसिन की शहादत पढ़ता हूँ। हजरत मोहसिन का वास्ता जो बे औलाद मोमिनीन है, औलाद नरीना की ख्वाहिश रखते हैं, तमाम को फर्जंद साले नसीब फरमा। विलाई मोमिन बेटा अता फरमा, विलाई मोमिन बेटा अता फरमा, अजादार मातमी नसीब फरमा। ये मोमिन जिस दुआ का भी कह रहे हैं परवरदिगारा इनकी दुआ को कबूल फरमा। यही कह रहे हैं ना, किस जुर्म में सैयदा को मारा गया, आखिर इतनी इज्जत वाली जो नबी की बेटी थी उसकी इज्जत का ख्याल क्यों ना किया गया। परवरदिगारा इसके मुंतकिम वारिस को जल्द ज़ुहूर फरमा, इस्लाम और मुस्लिमीन को सर बुलंद फरमा, दुश्मनान इस्लाम को नेस्त और नाबूद फरमा। इतनी दूरों दराज से आप मोमिनीन आते हैं, मैं अपने एतबार से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, दुआ करता हूँ सैयदा तुम्हें अजर अज़ीम अता फरमा। जितनी हाजतें लेकर आते हो मौला तुम्हारी हाजतें पूरी फरमाए, सैयदा आप राज़ी रह जाएँ, अपने बेटे के सिपाहियों में से आपको शुमार फरमा दें। आपके सदक़े में बंदा है नाचीज़ को भी मौला अपने नौकरों में शुमार फरमा दें। परवरदिगारा यकीन का नूर मजीद अता फरमा, शक की निजासत को दूर फरमा, तमाम को मौत से पहले 14 की ज़ियारत नसीब फरमा। करबला गरीब है, गरीब है, उसकी ज़ियारत भी नसीब फरमा, लेकिन इस वक्त तो करबला से ज्यादा गरीब हुसैन की अम्मा की कब्र जिसकी मजार में मिसबार हो गई। आप जाहिर कोई जिनको मौला देता है साल में कई मर्तबा जाते हो, आए आए बीबी जरा अब सालों में तेरी कब्र मिल जाते। परवरदिगारा बीबी की मदार को, बीबी के घर को आबाद फरमा, बीबी के घर को आबाद फरमा, जिन्होंने बीबी का घर वीरान किया है उन्हें बर्बाद फरमा। हाजरीन मोमिनीन की दिली हाजात पूरी फरमा। बानी मजलिस के घर में मरीज है, इनकी अहलिया मुख्तार भाई की अहलिया मरीज है, उनको सेहत कामिल आता फरमा। और जिसकी जो दुआ है सब की सब दुआएं कबूल फरमा, साहिब जमान के जहूर में ताजील फरमा, मौला के कदमों में शहादत नसीब फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंत तव्वाब।